भी धो दे और ये ले 50 रुपये। पहले पैसा देखने दो। और ये तो पैसा नकली है, ये पकड़ो आपके 50 रुपये। और ये लो अपने कपड़े और मेरे कपड़े भी दो, मैं फ्री में काम नहीं कराऊंगी, ये लो पैसे। अरे मेरा बच्चा नाराज हो गया है, तू बदमाशी करता है तब ना तुझे मारती हूँ। अब से तू बदमाशी ना करना तो मैं तुझे नहीं मारूंगी। रुक जा, कहाँ भाग रहा है, मत जा, अब से मैं तुझे नहीं मारूंगी।